जैसा कि देख रहे हैं ये पूनम देवी है ना, तो इसका बेबी एसेंशियल में भर्ती था, आज 5 दिन हो गया है। तो कैसे देखभाल करेगी घर में ले जाके इसको, कुछ जानकारी है? पूछेगी तो बताऊंगी, नहीं पूछेगी तो कैसे बताऊंगी? बता दो। तो जैसे ये बच्चा का भी नाभि नहीं गिरा है, तभी नहीं नहवाइएगा। गर्म पानी लीजिएगा बर्तन में और साफ रुमाल लीजिएगा, उससे पोछिएगा। नाभि गिर जाएगा उसके बाद में आप नहवाइएगा पानी से, है ना। तो सुसुम पानी से नहाना है, ठंडा पानी से नहीं नहाना है, ज़्यादा गर्म भी नहीं, सुसुम पानी में, है ना। और इसको 2 से 3 घंटे में दूध पिलाइएगा। रात को भी उठ के पिलाना है। और दूध पिलाइएगा तो कैसे पिलाइएगा? गोदी में लेके पिलाइएगा, है ना। गोदी में पिलाइएगा, ऐसे ऐसे करके पिलाइएगा। सिर ऊंचा होना चाहिए, ऐसे ना, ऐसे बराबर ऐसे करके नहीं पियाना है, ऐसे, हाँ, पैर नीचे और मुड़ी ऊपर। और सुला के भी पिलाएगी ना तो इधर सिर तरफ तकिया रखना, सिर ऊंचा होना चाहिए। दूध पीने समय ऊंचा नहीं रहेगा, ऐसे बराबर में सुतत रहेगा तो दूध सांस नली में जाता है, तो सांस में दिक्कत होता है बच्चे को बहुत सारा, है ना। तो दूध पिलाने के बाद में बच्चा को ढकार दिलाना है। दूध पिला के नहीं सुला देना है ना, तो ढकार दिलाएगी। और दूध पिलाने के समय और ऐसे कैसे बच्चे को लपेटना है, आइए बताते हैं। थोड़ा उधर चलिए। हाँ, साफ और सूखा रखना है, तेल बहुत ज्यादा नहीं लगाना है ना, इन्फेक्शन होगा। सूखा रखना है, साफ रखना है और बच्चे को गरम रखना है। देखो कैसे तुम लोग लपेटने भी नहीं जानते, ऐसे करना, ऐसे, है ना। और इसको थोड़ा ऐसे, ऐसे तो ऐसे देखो, दिख रहा है ना। फिर इसको ऐसे, फिर इसको, हुआ ना। हाँ, उसका दूध पिलाएगी और उसको ऐसे रखना है। और देखिए नाक सब नहीं ढकना चाहिए, सिर थोड़ा ऊपर ना, ऐसे करके रखेगी थोड़ा देर में तो बच्चा को ढकार आएगा। ढकार आएगा तो हिचकी नहीं होगा, बच्चा को गैस नहीं बनेगा ना, नहीं तो बोले बार बार बच्चे को हिचकी आने लगता है। तो ऐसे रखना है बच्चा को, देखो तो, है ना, सुरक्षित बच्चा रहेगा। लो। और कोई दिक्कत होगा तो आ जाना है ना। हाँ, जैसे कि बच्चा को बुखार हो जाएगा, बच्चा को सांस लेने में दिक्कत होगा, बच्चा को थोड़ा फुंसी सब हो जाएगा तो लेकर के आना है यही पे, नहीं तो 8 दिन के बाद लेके आना है। तुम ज्यादा खाना खाएगी, पानी ज्यादा पिएगी, है ना, और नहाएगी, साफ सुथरा रहेगी। नाखून दिखाओ, हाँ, नाखून काट के रखना ना, ना भी गिरेगा तब, ना भी गिरेगा तब छठी नहाना। हाँ, बच्चा माँ नहाएगी, हाँ, तो माँ को नहाना चाहिए, माँ को साफ सुथरा रहना चाहिए, कपड़ा रोज बदलना चाहिए, नहाना चाहिए ना। सुसुम पानी से नहवाइएगा भी, तब ठीक है, जाओ।